नमस्कार दोस्तों। तो आज आपके लिए मैं एक और नई वीडियो लेकर आया हूँ। ये पिको लेज़र है, टैटू रिमूवल के काम आती है। और इसमें क्या था, इसके अंदर शॉर्ट्स नहीं आ रहे थे। जो इस हैंडल में से शॉर्ट निकलता है जिससे टैटू रिमूव होता है, उसमें शॉर्ट नहीं आ रहे थे। तो हमने इसे अभी रिपेयर कर दिया है। तो मैं आपको अभी इसमें चला के दिखाता हूँ उसमें। तो ये 200 चालू हो चुकी है। ठीक है, ये हमने इसको रेडी कर दिया और इसमें बीम भी आ चुकी है। देखिए, दिख रही है आपको बीम। अब हम इसमें शॉर्ट्स लगाते हैं। ये हो चुकी है डन। थैंक यू।